Good morning, all of you. Let's start the explain reference and context of the poem Element composed by P.B. Shelley. इसका फर्स्ट स्टेंजा ओ वर्ल्ड ओ लाइफ से स्टार्ट होता है और नेवर मोर पर ख़त्म होता है। तो आइए रेफरेंस जान लेते हैं। रेफरेंस मीन्स होता है संदर्भ। दिस स्टेंजा हैज बीन टेकन फ्रॉम द पोएम ए लेमेंट कंपोज्ड बाय पी.बी. शैली। तो देखिए क्या अर्थ निकलेगा इसका। यह पद्यांश पी.बी. शैली के द्वारा रचित ए लेमेंट नामक कविता से लिया गया है। कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट मीन्स होता है प्रसंग। In this stanza, the poet is fully deserted without joy. He feels that he could not live long, so he expresses his grief. इस पद्यांश में कवि खुशी के बिना पूरी तरह से निराश है। वह महसूस करता है कि वह लंबे समय तक जीवित नहीं रह सकता है, इसलिए वह अपने दुख को प्रस्तुत करता है। एक्सप्लेन मीन्स होता है व्याख्या। इन दिस स्टेंजा द पोइट लेमेंट्स दैट हिज वर्ल्ड इज विदाउट जॉय, हिज लाइफ इज विदाउट delight and his time is without pleasure for him। देखिए इसमें क्या अर्थ निकलता है। इस पद्यांश में कवि विलाप करता है कि उसका संसार बिना आनंद के है, उसका जीवन बिना खुशी के है और उसका समय बिना सुहावने पल के लिए है। He has come on the last steps of life। वह जीवन के अंतिम पड़ाव पर आ चुका है। He had been firm and strong one, but now he is trembling with weakness। देखो इसका अर्थ होगा he had been firm and strong, मतलब वह दृढ़ और मजबूत रहा है, लेकिन अब वह कमजोरी से कांप रहा है। द पोइट फील्स दैट ही विल नेवर अगेन गेट बैक द लास्ट जॉय ऑफ हिज फुलनेस। कवि महसूस करता है कि वह अब अपनी युवा अवस्था की खुशी, अंतिम खुशी को कभी भी दोबारा प्राप्त नहीं कर पाएगा। आइए सेकंड स्टेंजा का एक्सप्लेन रेफरेंस एंड कॉन्टेक्स्ट जान लेते हैं। सेकंड स्टेंजा स्टार्ट होता है आउट ऑफ द डे और एंड होता है नेवर मोर। रेफरेंस सेम एज एबव स्टेंजा, मतलब रेफरेंस तो पहले ही कर चुके हैं जो पूरी पोएम का समान होता है। कॉन्टेक्स्ट, तो देखिए कॉन्टेक्स्ट देखते हैं। इन दिस स्टेंजा द पोइट इज फुल ऑफ डिजेक्शन, हिज लाइफ इज जॉयलेस, द चेंजिंग सीजन bringing him no delight, his grief will never leave him। इस पद्यांश में कवि उदासी से भरा हुआ है। उसका जीवन बिना खुशी के है और बदलता हुआ मौसम उसके लिए कोई खुशी नहीं लाता है और उसका दुख अब उसे कभी नहीं छोड़ेगा।
explain in this stanza the poet feels neither joy in the day nor in the night। इस पद्यांश में कवि महसूस करता है कि ना तो उसे दिन में और ना ही उसे रात में खुशी महसूस होती है। Joy has left him altogether। खुशी ने उसे बिल्कुल छोड़ दिया है। Fresh season of spring, summer and snowy winter come and leave। तो देखिए क्या ताजे मौसम यानी बसंत की ताजगी, गर्मी और बर्फदार सर्दी ने देगी। ताज़ा बसंत, गर्मी और बर्फीली सर्दी आ गई और चली गई, लेकिन बट गिव हिम नो डिलाइट, लेकिन उसके लिए खुशी नहीं दी। द पोइट हैज नथिंग बट ग्रीफ इन हिज वीक हार्ट। कवि के पास कुछ नहीं है लेकिन दुख उसके कमजोर हृदय में है। ही हैज लॉस्ट द जॉय फॉर एवर। उसने खुशी को हमेशा के लिए खो दिया है। इट विल नेवर रिटर्न एनी मोर इन हिज लाइफ। वह अब उसके जीवन में कभी नहीं लौटेगी। तो यह इस पोइम के एक्सप्लेन, रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट हुए।